सो गाइस, आज मैं अपनी कॉलोनी में गया और मैंने देखा बजीज की ब्रीडिंग प्रोग्रेस क्या चल रही है, जिसमें एक मटकी में इतने प्यारे प्यारे बच्चे, दूसरी में 2 चिक्स दिखे मुझे, और जो मेरी तीसरी मटकी अब आने वाली है जिसमें थोड़े छोटे वो चिक्स थे गाइस। पर गाइस, ऐसी और ब्रीडिंग प्रोग्रेस देखने के लिए हमारे चैनल पर जाके हमारी और वीडियोस को देखिए, जिसमें मैंने किस टाइप से ब्रीड ले सकते हैं और बाकी बजीज से जुड़ी हुई सारी इन्फॉर्मेशन दी है। तो जल्दी से जाओ मेरे चैनल को देखो।